आप देख सकते हैं पहाड़ों का हाल इस टाइम। ये कुल्लू मनाली की है पिक्चर, कुल्लू की कसौल के आसपास की। और देख सकते हैं पुल टूट गया है। फ्लो देखिए कितना तेज़ है पानी का। बहुत ही बुरा हाल है इस टाइम पहाड़ों पे। आसपास के घरों को नुकसान पहुंचा है। ये पुल टूट गया है। फ्लो देखिए कितना तेज़ है ऊपर से पानी का इस टाइम। तो प्लीज़ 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 सबको ये मैं कहता हूँ कि अभी कहीं भी बाहर ना निकलें, और अगर कहीं ऐसी जगह हैं तो वहीं रुकिए। पुल का हाल देखिए कितना